बीजेपी की खबरों को पिछले दरवाजे से मैनेज किया जा रहा है और विपक्ष के उम्मीदवारों को पिछले दरवाजे से दबोच लिया जा रहा है कर्नाटका के गुलबर्गा में प्रियंका की रैली में आई यह भीड़ क्या आश्वस्त करती है कि जनता के पास अब भी कुछ बचा हुआ है चुनाव जनता लड़ रही है या लड़ाई का मैदान कहीं और शिफ्ट हो गया है दो का चुनाव अब वाकई डराने लगा है इंदौर का सूरत हो गया या सूरत का इंदौर हो गया इंदौर और सूरत में जो भी हुआ अगर आप उसे उम्मीदवार की लूट नहीं कहते हैं चुनाव की लूट नहीं कहते हैं तो लोकतंत्र और चुनाव की समझ पर आपने धर्म की पट्टी चढ़ा ली है आप जानते सब हैं मगर नहीं जानने की नौटंकी कर रहे हैं आपसे बेहतर तो वो लोग थे जो इस देश की आजादी और लोकतंत्र के लिए अपना सब कुछ दांव पर लगा गए और आप हैं कि धर्म के नाम पर नहीं जानने की नौटंकी कर रहे हैं इंदौर में आज जो भी हुआ अगर उससे वहां के 27 लाख वोटरों को ठेस नहीं पहुंचती है तो इसका मतलब है कि लोकतंत्र नाम का विचार भी उनके बीच से खत्म होता जा रहा है विधानसभा के बाद इंदौर में चालीस हजार से ज़्यादा नए नाम मतदाता सूची में जोड़े गए हैं इनमें से ज़्यादातर ऐसे युवा हैं जो पहली बार मतदान करेंगे उनके सामने भी दो राष्ट्रीय पार्टियों में से एक के चुनने का विकल्प समाप्त हो गया है आप इस वीडियो में निर्वाचन अधिकारी के दफ्तर से पर्चा वापस लेकर जाते हुए कांग्रेस के उम्मीदवार अक्षय कांति बम की दे भाषा देखिए उन्हें पता है कि जो किया है वो इस देश के लोकतंत्र के प्रति अपराध है इसलिए नजर नीची करके चले जा रहे हैं सर झुका हुआ है और साथ में हाथ पकड़े हुए हैं बीजेपी के विधायक रमेश मेन्दोला तमाम मोबाइल कैमरों के बीच अक्षय कांती बम अपना सर झुकाए चुपचाप निकलने के फिराक में है और लोकतंत्र को गर्त में छोड़कर सीढ़ियाँ उतरते हुए चले जा रहे हैं ताकि किसी तरह बाहर का इलाका आ जाए निर्वाचन अधिकारी के दफ्तर से निकल जाए और कहीं गायब हो जाए ताकि आज किसी से नजर मिलाने की नौबत न आए बीजेपी को भी भरोसा नहीं की उसकी पार्टी में आने वाला या कांग्रेसी खुद चलकर आ जाएगा कहीं रास्ता ना बदल ले बीच रास्ते से गायब ना हो जाए इसलिए उसे कर बीजेपी के ही लोग अपने साथ लिए जा रहे हैं इंदौर का का यह वीडियो सूरत सूरत से से काफी अलग है कांग्रेस का उम्मीदवार और उसका प्रस्तावक उम्मीदवारी रद्द होने के बाद गायब हो गया लेकिन इंदौर में खुलेआम आप देख सकते हैं इसका वीडियो आपके सामने है उनतीस अप्रैल को पर्चा वापसी लेने का अंतिम दिन था दोपहर तीन बजे तक पर्चा वापसी होनी थी तेईस उम्मीदवारों ने पर्चे भरे कांग्रेस सहित आठ उम्मीदवारों ने नाम वापस ले लिए अब भी चौदह उम्मीदवार मैदान में हैं मगर एक राष्ट्रीय पार्टी का उम्मीदवार मैदान में नहीं है इंदौर के सत्ताईस लाख मतदाताओं से उनका विकल्प छीन लिया गया क्या कांग्रेस के उम्मीदवार को किसी और तरीके से डराया गया है सत्रह साल पुराने केस में अक्षय कांति और अन्य के खिलाफ हत्या का मुकदमा चलेगा दस मई को सुनवाई है दैनिक भास्कर ने लिखा है कि इंदौर लोकसभा से कांग्रेस प्रत्याशी अक्षय कांति बम सहित अन्य लोगों पर सत्रह साल पुराने केस में हत्या के प्रयास की धारा 307 बढ़ा दी है 2007 की यह घटना है जमीन के विवाद का मामला है आरोप है कि अक्षय कांति और अन्य ने यूनुस पटेल की जमीन खाली कराने का प्रयास किया बहस हुई तो फसल में आग लगा दी और गोली चलाने का प्रयास हुआ गोली किसी सतवीर ने चलाई लेकिन यूनिस पटेल को नहीं लगी इस मामले में अभियुक्त गण कांति लाल एवं अक्षय जमानत पर हैं न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी निधि श्रीवास्तव ने आरोपियों को 10 मई को कोर्ट में पेश होने के आदेश दिए हैं इस तरह के मामले तो इस देश में अनेक हैं क्या इस वजह से अक्षय कांति को डरा दिया गया या यह वजह रही होगी कि 10 मई को पता नहीं क्या हो जाए तो उम्मीदवार ले लेते हैं अदालत को भी देखना चाहिए कि उसके फैसले का इस्तेमाल किस रूप में हो सकता है और चुनाव आयोग को भी कि कहीं यह मामला उम्मीदवार को भयभीत करने से तो नहीं जुड़ा है दो का मामला है यह भी सब कुछ नियम के तहत ही हो रहा है कोर्ट ने फैसला दिया तो आप क्या कह सकते हैं चुनाव के कारण कोर्ट फैसला नहीं देगा आप यह तो नहीं कह सकते लेकिन इसी फैसले के बाद अगर उम्मीदवार अपना पर्चा वापस लेकर बीजेपी के नेताओं के साथ बाहर जाए और बीजेपी में शामिल हो जाए तो क्या यह भय और प्रलोभन का मामला नहीं बनता अगर इसी तरह उम्मीदवारों ने अपना नाम वापस लेना शुरू कर दिया तब इस चुनाव का क्या मतलब रह जाएगा इंदौर के निर्वाचन अधिकारी के बयान से तो सब कुछ सामान्य लगता है मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा है कि किसी को भयभीत किया जा रहा है फील्ड के अधिकारी इस पर नजर रखेंगे जाहिर है इसमें मतदाता से लेकर उम्मीदवार तक की सुरक्षा और निर्भीकता शामिल है हम इक्कीस को अपॉइंट कर रहे हैं और इस बार उनको हमने क्या खास सख्त हिदायत दी है और जो भी डीओज लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं वो स्पेसिफिकली इसको देखेंगे इंड्यूसमेंट एंड कोर्शन इंटीमेशन फ्री इंटीमिटेशन फ्री इलेक्शन हो इस पर स्पेसिफिकली नजर रखेंगे हम रिपोर्ट करेंगे इतनी तैनाती के बाद यह तीसरी घटना हो गई खजुराहो में समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार का पर्चा रद्द हो गया रद्द होने के पीछे किसी तरह की साजिश थी या नहीं इसकी कोई जानकारी नहीं है सूरत में भी नीलेष कुंभानी ने सपने में तो नहीं देखा होगा कि इस बार चुनाव नहीं लड़ते हैं सूरत से इंदौर इस मामले में अलग है कि इंदौर में सब कुछ कैमरे के सामने हुआ आपने वीडियो में देखा कि बीजेपी के लोग कांग्रेस के उम्मीदवार को पकड़कर अपनी पार्टी में लिए जा रहे हैं मध्य प्रदेश सरकार में मंत्री कैलाश विजय वर्गीय ने खुद ही ट्वीट कर इंदौर से कांग्रेस के लोकसभा प्रत्याशी अक्षय कांति बम जी का स्वागत किया है और इस ट्वीट को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव को टैग किया है लिखा है कि इनके नेतृत्व में अक्षय कांति का बीजेपी में स्वागत है मतलब आप छिपाने की भी जरूरत नहीं किस खेल से प्रधानमंत्री अनजान हैं आम तौर पर ऐसे मामलों से प्रधानमंत्री को दूर रखा जाता है लेकिन कैलाश विजयवर्गीय गर्व के साथ इसे प्रधानमंत्री से लेकर राज्य के मुख्यमंत्री को टैग करते हैं और ट्वीट करते हैं तब भी निर्वाचन अधिकारी की प्रतिक्रिया से लगता है कि सब कुछ कितना रूटीन की तरह होता जा रहा है क्योंकि आज नाम वापसी हो रही है और शाम के तीन बजे तक का समय है नाम वापसी का और इसी क्रम में अभी तक तीन अभ्यर्थियों के द्वारा अपना जो निर्धारित फॉर्मेट होता है उसमें प्रस्तुत किया गया है नाम वापसी हेतु आवेदन और इसी क्रम में जो कांग्रेस कैंडिडेट है थे अक्षय बम उनके द्वारा भी अपना नामांकन वापसी का आवेदन स्वयं आकर दिया गया है उसमें उनके हस्ताक्षर का मिलान भी कराया गया है और साथ साथ प्रॉपर वीडियोग्राफी भी सीसी सी कराई जब हलफनामों की जांच हो रही थी तब भी भाजपा के लीगल सेल ने सवाल उठाया कि अक्षय कांति बम के नामांकन में धारा 307 के मामले का जिक्र नहीं है खजुराहो में पर्चा रद्द हुआ कौन जानता है कि पर्दे के पीछे किस तरह का खेल खेला गया होगा कांग्रेस ने सूरत को लेकर चुनाव आयोग से शिकायत की थी हमें नहीं पता कि सूरत के मामले में चुनाव आयोग ने उस शिकायत पर क्या फैसला दिया ऐसा लग रहा है कि कहीं कुछ भी गलत नहीं हो रहा है बस विपक्ष के ही उम्मीदवारों के पर्चे रद्द हो रहे हैं विपक्ष के ही उम्मीदवारों के पर्चे वापस लिए जा रहे हैं और विपक्ष का ही उम्मीदवार बीजेपी में शामिल हुआ जा रहा है और यह सब सही सही होता जा रहा है अब वही बीजेपी में शामिल हो रहे हैं और कैलाश विजयवर्गीय फोटो ट्वीट कर रहे हैं उन्होंने कितने आत्मविश्वास से सभी को फोटो टैग कर दिया कि कांग्रेस के उम्मीदवार को खुद अपनी कार में लेकर जा रहे हैं अब इस सवाल का मतलब ही नहीं है कि इसमें प्रधानमंत्री का रोल है या नहीं या उनकी जानकारी में हुआ है या नहीं क्योंकि यह ट्वीट प्रधानमंत्री को भी टैग किया गया है खजुराहो में समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार मीरा यादव का पर्चा रद्द हुआ इंडिया ने के को समर्थन दिया है। नतीजे घोषित हो चुके हैं खजुराहो में मतदान की औपचारिकता बाकी है सवाल है कि क्या यह एक तरह से डकैती नहीं है अगर इसी तरह से उम्मीदवार पर्चा वापस लेकर बीजेपी में जाते रहे तो क्या बच जाएगा फिर तो चुनाव का कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा इंदौर को नागपुर के बाद आर का दूसरा मुख्यालय कहा जाता है यहाँ से लगातार आठ बार सुमित्रा महाजन जीतती रही हैं 2019 में उनका टिकट कट गया और बीजेपी ने शंकर ललवानी को टिकट दिया शंकर ललवानी पांच लाख से अधिक वोटों से जीते 2019 में वे देश में सबसे अधिक मतों से जीतने वाले उम्मीदवारों में से थे जिस शहर में बीजेपी को इतने वोट मिलते हैं वहां बीजेपी ने यह तरीका अपनाया है यह कहीं से सामान्य प्रक्रिया नहीं है इंदौर की जनता इतनी मासूम भी नहीं है अगर इस खेल में शामिल है मूक दर्शक है तो अफसोस की बात है क्या बीजेपी इसकी जांच कर रही है कि जनता उसकी हरकतों को कहां तक बर्दाश्त करती करती है करती है स्वीकार सूरत के 18 लाख मतदाताओं को तो वोट देने का मौका ही नहीं मिलेगा और इंदौर के 27 लाख मतदाताओं के सामने अब एक ही राष्ट्रीय विकल्प होगा सूरत में लोग चुप हो गए इंदौर के लोग भी चुप रह जाएंगे क्या यह एक तरह परीक्षण चल रहा है कि अगर चुनाव नहीं होंगे तो जनता में किस तरह की प्रतिक्रिया होगी यह तस्वीर इंदौर के 27 लाख वोटरों का मजाक उड़ा रही है यह महफिल बता रही है कि 27 लाख वोटर की उम्मीदों का चोखा बनाकर चट किया जा सकता है और इस तरह से पार्टी बदलकर बीजेपी में पार्टी की जा सकती है बम ने बीजेपी के नेताओं को घर बुलाकर आज पार्टी की शानदार खाना खाया और यह तस्वीर भयानक हो गई अगर इंदौर को लगता है कि इससे उसका इतिहास शानदार हो जाएगा स्वच्छ हो जाएगा तो वह भरम में है इतिहास बराबर लिखेगा कि जब सूरत और इंदौर में उम्मीदवारों की लूट हुई तो शहर के नागरिक धर्म की राजनीति में ध्यान लगा रहे थे और दूसरी तरफ देखने की नौटंकी कर रहे थे जैसे कुछ हुआ ही नहीं खजुरा हो सूरत और इंदौर की घटना बता रही है 2024 के चुनाव के बीच ये चुनाव नहीं होने के तीन मॉडल हैं और तीनों में खास अंतर नहीं लेकिन अगर यहां की जनता चुनाव नहीं होने को स्वीकार कर रही है या बीजेपी को इसका डर तक नहीं कि जनता क्या कहेगी मतदाता क्या कहेगा तब यह बहुत चिंता की बात है आपको याद होगा कि कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कई बार कहा है कि इस बार बीजेपी जीत गई तो देश में आगे चुनाव नहीं होंगे जिस तरह से इंदौर में खुलेआम यह खेल हुआ है यही डर का कारण है कि यह चुनाव कितना भयमुक्त हो रहा है जब चुनाव भयमुक्त नहीं होता हुआ लग रहा है तब यह लोकतंत्र और चुनाव कितना चुनाव बचा रह गया है सूरत से कांग्रेस के उम्मीदवार नीलेष कुंभाणी की उम्मीदवार रद्द हुई अचानक खबर आ जाती है कि उनके प्रस्तावकों के हस्ताक्षर सही नहीं है प्रस्तावक गायब है कांग्रेस के सांसद बाकी सभी उम्मीदवार अपना पर्चा वापस ले चुके हैं और बीजेपी के उम्मीदवार को विजेता का प्रमाण पत्र दे दिया जाता है इस चुनाव में सूरत के 18 लाख मतदाताओं से वोट डालने का सुख छीन लिया गया धर्म की राजनीति ने पिछले कई दशकों में उन्हें इस हाल पर ला छोड़ा है कि बोल भी नहीं पा रहे हैं सूरत के अखबारों में विस्तार से खबरें छपी हैं कि किस तरह बीजेपी ने पर्दे के पीछे से खेल की योजना बनाई लेकिन इंदौर में तो सब कुछ कैमरे के सामने हुआ सब देखते रहे कि कांग्रेस का प्रत्याशी पर्चा वापस लेकर कहां जा रहा है किसके साथ जा रहा है गोदी मीडिया लोकतंत्र का हत्यारा है उसने सूरत की घटना को तुरंत भुला दिया लेकिन सूरत पर आप हमारे दोनों वीडियो जरूर देखिएगा अभी वक्त नहीं है तो कोई बात नहीं जब लोकतंत्र का सत्यानाश पूरा हो जाएगा तो आपके पास भी काफी वक्त रहेगा तब हमारा वीडियो देख लीजिएगा कई तरह के किस से चलाए जा रहे हैं ताकि लगे कि कांग्रेस का उम्मीदवार कांग्रेस से नाराज था कांग्रेस के नेतृत्व की गलती है ऐसी कभी भी बनाई जा सकती हैं गोदी मीडिया मिनटों में साबित कर देगा कि इसमें बीजेपी का कोई दोष नहीं मध्य प्रदेश में दो चरणों के मतदान हुए दूसरे चरण में नौ प्रतिशत वोट कम हुआ है दो की तुलना में यही नहीं महिलाओं के वोट में भी गिरावट देखी गई है बहुत भारी मूल बात है कि 27 लाख मतदाताओं को विकल्पों से वंचित कर दिया गया इस घटना को नॉर्मल मान लेना भी खतरनाक है चुनाव जनता के बीच और उम्मीदवारों के बीच होने चाहिए किस उम्मीदवार के साथ क्या हो रहा है उसके परिवार और रिश्तेदार को केस मुकदमों का डर दिखाया जा रहा है या क्या किया जा रहा है विपक्ष के उम्मीदवार को कैसे भयभीत किया जा रहा है आप नहीं जानते हैं अगर यही होता रहा तो जनता कुछ और चाहती होगी और नतीजा कुछ और निकलने वाला है झारखंड के मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने ट्वीट किया है कि पहले अरुणाचल प्रदेश में 10 विधायक निर्विरोध फिर खजुराहो में नामांकन रद्द उसके बाद सूरत में निर्विरोध अब इंदौर में निर्विरोध सूरत में बी उम्मीदवार को क्राइम ब्रांच ने मोबाइल लोकेशन से तलाश कर जबरन होटल पहुंचाया। इंदौर के अधिकारों का दमन करके सत्ता के शीर्ष तक पहुंचना ही इनका एकमात्र लक्ष्य है चंपई सोरेन सवाल उठाते हैं कि आपको अब सत्ता में लौटे तो देश का लोकतंत्र और आपके संवैधानिक अधिकार सुरक्षित रहेंगे आज इंदौर में इंदौर में एक कांग्रेस का प्रत्याशी था था उस पर तीन दिन पहले कोर्ट से 307 की धारा बढ़वाई गई कोई उसका उसको डराया गया धमकाया गया रात भर उसको यात्रा दी गई अलग अलग प्रकार और आज सुबह कांग्रेस के प्रत्याशी को ले जाकर निकलवा दिया जो मेलेज था ये मैसेज क्या है ये मैसेज है इंदौर वासियों कि आपके वोट के अधिकार का उपयोग भी करना है मैं प्रार्थना करता हूँ पूरे प्रदेश की जनता से मैं प्रार्थना करता हूँ पूरे देश की और खासकर इंदौर की जनता से कि लोकतंत्र में आपको बिलीव है विश्वास है तो फिर इस तानाशाही के अगेंस्ट पूरे देश को प्रदेश को खड़ा होना पड़ेगा अब ये कांग्रेस बीजेपी का विषय है ही जो परिवार का साथी ये सोचता है कि मुझे वोट देकर मेरी सरकार चुननी है मेरा जनप्रतिनिधि की निधि चुनना मुझे आगे भी मिला देश में लोकतंत्र को जिंदा रखना है मेरा आरक्षण मजबूत रखना है बहुत से टीवी के जानकार आपको तुरंत समझा देंगे कि यह कांग्रेस के नेतृत्व की कमजोरी है कांग्रेस को पार्टी मैनेज करना नहीं आता है मगर कोई भी यह नहीं बताएगा कि प्रचंड बहुमत की ताकत से लैस कई हजार करोड़ के चंदे से लैस बीजेपी ऐसा क्यों कर रही है वह क्यों किसी दल के उम्मीदवार को मैदान से हटा रही है क्या उसका ऐसा करना मतदाताओं को धोखे में नहीं डालना है वोट डालने के अधिकार से वंचित नहीं करना है क्या इसीलिए यह सब किया जा रहा है कि चुनाव ना हो यहां बड़ी खबर क्या है इस पर गौर कीजिए कांग्रेस का कमजोर होना या बीजेपी का मैदान से किसी उम्मीदवार को किसी भी प्रकार से हटाकर अपनी पार्टी में मिला लेना सब कुछ साफ साफ दिख रहा है मगर अंग्रेजी बोलने वाले ही थर्ड क्लास गोदी संपादक आपको कहीं और दिखाना चाहते हैं उनके लिए लोकतंत्र की लूट भी सामान्य चुनावी हेराफेरी की घटना है ऐसे ही लोग हर चुनाव में इस तरह की घटिया रिपोर्टिंग से चुनावी करतूतों को आपकी नजरों में सामान्य बताते रहे हैं भारत में आज कम से कम कर्नाटका के सेक्स कांड की चर्चा होनी थी जेडीएस का उम्मीदवार प्रज्वल रेवन्ना देश से भाग गया है इस पर अनगिनत महिलाओं के साथ कथित रूप से बलात्कार करने और यौन संबंध के लिए मजबूर करने के आरोप हैं प्रधानमंत्री मोदी ने इसका प्रचार किया था इस कांड से देश को सन्नाटे में आ जाना चाहिए मगर यह खबर भी सामान्य खबर की तरह पीछे धकेल दी गई बीजेपी की खबरों को पिछले दरवाजे से मैनेज किया जा रहा है और विपक्ष के उम्मीदवारों को पिछले दरवाजे से दबोच लिया जा रहा है कर्नाटका के गुलबर्गा में प्रियंका की रैली में आई यह भीड़ क्या आश्वस्त करती है कि जनता के पास अब भी कुछ बचा हुआ है चुनाव जनता लड़ रही है एक बहुत बड़ी बात निकली है कि उनके साथ जो मंच पे खड़े थे जिनके लिए मोदी जी ने वोट मांगा उन्होंने हजारों महिलाओं के साथ दुष्कर्म किया हजारों महिलाओं के साथ मैं पूछना चाहती हूँ मोदी जी क्या कहते हैं इसके बारे में क्या कहते हैं हमारे प्रधानमंत्री इसके बारे में हमारे गृह मंत्री क्या कहते हैं इसके बारे में कुछ समय पहले तीन दिनों के लिए मैं अपनी बेटी से मिलने गई प्रधानमंत्री जी मंत्री जी गृह मंत्री बोलने लगे कि प्रियंका गांधी विदेश में गई है जहां मैं जाती हूं इनको पता चल जाता है जहां विपक्ष के नेता जाते हैं इनको पता चल जाता है लेकिन इस तरह का अपराधी इस तरह का राक्षस इस देश को छोड़ के चले जाता है और इनको पता नहीं चलता हम कैसे यकीन कर सकते हैं इस बात पर निठारी कांड से भी ज्यादा घिनौना बलात्कार कांड है और यह बलात्कार कांड किसी और ने नहीं भारत के पूर्व प्रधानमंत्री के पौत्र ने किया है जो अभी मोदी जी के साथ है भारत के प्रधानमंत्री को बोलना चाहिए यह महिलाओं के साथ दमन का बलात्कार का शोषण का उनके चीरहरल का मामला है उनकी इज्जत है भारत के, के चुनाव के पहले दो मुख्यमंत्रियों को जेल में डालने के बाद अब तेलंगाना के मुख्यमंत्री को दिल्ली पुलिस ने एक मई को दिल्ली बुलाया है रेवंत रेड्डी से कहा गया है कि उन्हें अपने इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जमा कराने होंगे असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा ने ट्वीट कर जानकारी दी है कि अमित शाह से जुड़े फेक वीडियो के केस में गिरफ्तारी भी हुई है अब बीच चुनाव में एक तीसरे मुख्यमंत्री भी टारगेट पर आ गए हैं सैकड़ों हजारों सेक्स वीडियो का आरोपी भागकर जर्मनी चला गया है उसके पीछे कोई पुलिस नहीं लेकिन वीडियो के मामले में दिल्ली पुलिस एक मुख्यमंत्री को बुलाना चाहती है आपका लोकतंत्र जा रहा है चला गया तो बुलाने पर भी नहीं आएगा